सो टुडे इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू टेल यू एन ईजीएस्ट वे कि आप बच्चों में जो एयर क्वालिटी की वजह से या फिर सर्दी की वजह से जो खांसी हो रही है उसको आप कैसे ट्रीट कर सकते हैं। इसके लिए हमें सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट्स चाहिए। द फर्स्ट वन वी नीड इज़ सुहागा, जिसे हम इंग्लिश में बोरेक्स भी कहते हैं, एंड इट कम्स इन क्रिस्टलाइन फॉर्म एंड इट इज़ ईजली अवेलेबल इन द मार्केट। आपको कहीं भी ये किराने की शॉप पे अवेलेबल मिलता है। The second one we need is honey. So without wasting time, let's start how to prepare this. तो सबसे पहले तवे को हम हल्का गरम करेंगे एंड सुहागा जो क्रिस्टल फॉर्म में है उसे हम तवे के ऊपर डालेंगे और हम इसको धीरे धीरे हिलाएंगे जिससे इस पर प्रॉपर सेक लगना चाहिए। सुहागा के वैसे तो बहुत से फ़ायदे हैं, सिर्फ ये खांसी में ही हेल्प नहीं करता बल्कि ये मुंह में छाले हो जाएं या चेस्ट कंजेशन हो जाए, डैंड्रफ, आई इन्फेक्शन और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें सुहागा बहुत हेल्प करता है। सो नाउ यू विल नोटिस कि ये फूलने लगेगा थोड़ा थोड़ा एंड पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे इस पे पूरा सेक लगेगा ये बहुत लाइट वेट सा, आप एक पीस उठा के भी देखेंगे तो बहुत लाइट वेट सा हो जाएगा, फूल सा जाएगा ये एंड ईजली पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। और जब अब आपको लगे कि ये प्रॉपर फूल चुका है आप इसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। आप किसी भी कपड़े में डाल के भी कर सकते हैं। हाँ, कपड़ा साफ़ होना चाहिए। आप इसको पूरा पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे एंड अब आप किसी भी कंटेनर में से स्टोर करके रख सकते हैं एंड किसी भी बच्चे को या इनफैक्ट बड़े पर्सन को भी खांसी जुकाम हो तो आप ये शहद में मिलाकर दे सकते हैं। बट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ क्वांटिटी। अगर आपने किसी बच्चे को देना है, छोटे बच्चे को या न्यूबॉर्न बेबी को, तो आप दिस मच लाइक चुटकी भर क्वांटिटी आप शहद में मिला के बच्चे को दे सकते हैं। एंड अगर आपने किसी बड़े को देना है तो आप थोड़ी सी ज़्यादा लाइक 2 चुटकी अप्रॉक्स आप दे सकते हैं। एंड ये सच में बहुत हेल्पफुल है। इवन आई यूज़ टू गिव आफ्टर एवरी बाथ टू माई बेबी इन विंटर्स। एंड आप भी जब भी आपको लगे मौसम चेंज है तो आप या बच्चे ने ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ले लिए तो आप भी बच्चे को दे सकते हैं। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड इफ़ यू लाइक इट प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।